Hello viewers, I am Deepthi. First of all, congratulations to all ISC as well as ICSE students that you have finally got the results today. Most of you would be happy and satisfied with the results. But as per my experience, some of you would be dissatisfied with the results today. So for them, I am going to explain the procedure for rechecking and re-evaluation of paper. So first of all, candidates or you can say students, for rechecking of results, use the menu link public services on the CISC's website, which is cisc.org. User needs to click on the button named login to CISC service portal using registered email address and password, jo bhi aapne pehle password diya hua hai. Those who don't have any account may create one by clicking on register now. To aap naya link bhi register now pe jaake click kar sakte hain. Otherwise CISC service portal pe jaakar jo aapka registered email address hai aur password hai usi se aap isko login kar sakte hain. Second step is aapka head of the schools can also apply for the rechecking of results of their schools candidates through the careers portal. Agar kuch aur students ke bhi doubts hain to head of the school totally un sabka ikattha compile karke bhi careers portal pe upload kar sakte hain. Yahi cheez same rechecking ke liye. Charges ki baat karenge to charges for the rechecking of ICSE class 10 year 2024 results will be 1000 per paper per candidate. Ab aapko as a ICSE student pata hai ki aapka paper 1 paper 2 jaise aapka history mein hota hai ya science mein hota hai to alag alag hote hain. To isse आपके लिए लिखा गया पर पेपर पर कैंडिडेट, तो 1000 रुपीस का आपका चार्ज है. नेक्स्ट इज चार्जेस फॉर द रीचेकिंग ऑफ आईएससी ईयर 2024 रिजल्ट विल बी 1000 पर सब्जेक्ट पर कैंडिडेट, जितने सब्जेक्ट्स आपके हैं. The rechecking module will be activated after the declaration of result on May 6, 2024. जैसा हमें पता है कि 11 बजे रिजल्ट डिक्लेयर होगा, उसके बाद जब पोर्टल फ्री हो जाएगा तो उसके बाद से ये स्टार्ट हो जाएगा, रिचेकिंग मॉड्यूल आपका स्टार्ट हो जाएगा. विल बी अवेलेबल टिल May 10, 2024. नो फर्दर रिक्वेस्ट फॉर रिचेकिंग ऑफ रिजल्ट ऑफ आईसीएसई और आईएससी एग्जामिनेशन विल बी एंटरटेन देयर आफ्टर. तो आप 10 मई के बाद नहीं कर सकते, हालांकि 10 मई के रात के 12 बजे तक ये रहता है, लेकिन आप मेरा सजेशन है कि अगर आपने रीचेक करना ही है तो आपके पास May 6 को आपका रिजल्ट आ चुका है, तो आप 7, 8 नहीं तो 9 तक में अपना अगर आपने रीचेकिंग करवानी है तो ये प्रोसीजर फिल कर दीजिए. द रिजल्ट ऑफ ऑल द रीचेक रिक्वेस्ट रिसीव बाय सीआईएससी विल बी डिक्लेयर टुगेदर विद इन 4 वीक्स ऑन द वेबसाइट ऑफ सीआईएससी, यानी कि 10 मई का जैसे लास्ट डेट है तो उसके बाद हम 4 वीक्स यानी कि लगभग 1 मंथ लगा लेंगे जिसमें आपके पास रीचेकिंग का रिजल्ट आ जाएगा और वो भी वेबसाइट पे ही आएगा. रीचेक रिजल्ट विल ऑल्सो भी अवेलेबल ऑन द कैरियर पोर्टल ऑफ सीआईएससी, जो कि आप स्कूल के थ्रू भी ले सकते हैं. कैंडिडेट्स हु आर नॉट सेटिस्फाइड विद द रीचेकिंग रिजल्ट ऑफ सब्जेक्ट, तो अब हम नेक्स्ट स्टेप डिस्कस कर रहे हैं फॉर विच दे हैड अप्लाइड. आपने रीचेकिंग करा उसके बाद भी आप सेटिस्फाइड नहीं हो, विल बी परमिटेड टू अप्लाई फॉर री इवेल्युएशन ऑफ देयर आंसर स्क्रिप्ट ऑफ दैट और दो सब्जेक्ट्स ओनली. जिसके लिए आपने रीचेकिंग भरा है उसी का री एवेल्यूशन कर सकते हैं आप, ये नहीं कि किसी और पेपर का रिवेल्यूशन आप उसके बाद कर सकते हैं. मान लीजिए आपने एक सब्जेक्ट जिसमें आपने रीचेकिंग फिल किया था उसमें आप सेटिस्फाइड नहीं है, उसी का री एवेल्यूशन आप भर सकते हैं. द स्टेटमेंट ऑफ मार्क्स और पास सर्टिफिकेट फॉर द कैंडिडेट्स हु हैव अप्लाइड फॉर रीचेक या फिर रिवेल्यूशन विल बी रिलीज्ड आफ्टर द रिजल्ट ऑफ रिवेल्यूशन इज डिक्लेयर्ड. However, for all necessary purpose, these documents will be available on DigiLocker पे भी ये सब कुछ अवेलेबल रहेगा. Now we are talking about re-evaluation of answer scripts. तो पहली बात ही पहला स्टेप ही यही है, the candidates who are not satisfied with the rechecked results of subjects for which they have applied will be permitted to apply for re-evaluation of their answer script of those subjects. तो अगर आपने रीचेकिंग नहीं भरा तो आप रिवॉल्यूशन भर भी नहीं सकते हैं. इसमें भी सेम प्रोसीजर रहेगा, कैंडिडेट्स एंड अदर स्टेक होल्डर्स कैन अप्लाई फॉर रिवॉल्यूशन यूजिंग द मैन्यू लिंक, सेम वही पब्लिक सर्विसेज ऑन द सीआईएससी वेबसाइट cisc.org. द यूजर नीड टू क्लिक ऑन द बटन लॉग इन टू सीआईएससी सर्विस पोर्टल, या फिर अगर आप न्यू हैं तो आप रजिस्टर नाउ पे जाएंगे. हेड ऑफ द स्कूल कैन अप्लाई फॉर रिवॉल्यूशन ऑफ द स्कूल कैंडिडेट्स टू द कैरियर पोर्टल से अगर आप स्कूल के थ्रू भर रहे हैं. The charges for the revolution of ICSE answer scripts will be ₹1500
per paper per candidate and charges paid for re-evaluation are non-refundable. Similarly, charges for re-evaluation of ISE year 2024 answer script will be rupees 1500 per subject per candidate. Charges paid for re-evaluation are non-refundable means आपको वापस नहीं मिलेंगे. I hope आपको re-checking और re-evaluation में difference पता होगा. लेकिन अगर नहीं पता तो re-checking में आपके सिर्फ marks total किए जाते हैं. उसके बाद भी अगर आप satisfied नहीं है, आप चाहते हैं कि आपका पूरा answer script दोबारा से check किया जाए, तो वो आप re-evaluation उसके लिए 1500 rupees pay कर रहे हैं. तो यहाँ पर re-evaluation हो जाएगा. Online re-evaluation module will be available for only 24 hours. कब होगा? 24 आवर्स में सिर्फ एक दिन के लिए ही खोला जाएगा रिवोल्यूशन के लिए अगर आप भरना चाहते हैं. कब? आफ्टर द डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट्स फॉर रीचेक रिक्वेस्ट रिसीव्ड फॉर द आईसीएसई और आईएससी एग्जामिनेशन. जब उसका रीचेकिंग का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद एक दिन यानी 24 आवर्स के लिए रिवोल्यूशन का मॉड्यूल खोला जाएगा. द डेट ऑफ द डिक्लेरेशन ऑफ रीचेक रिजल्ट विल बी नोटिफाइड टू ऑल द स्टेक होल्डर्स टू द वेबसाइट ऑफ सीआईएससी. जब रिजल्ट आने वाला होगा तो आपको पहले इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी ताकि उसी रिजल्ट के अकॉर्डिंगली अगर आप नहीं है तो आप रिवोल्यूशन के लिए भी फिल कर सकते हैं. रिजल्ट्स ऑफ ऑल द रिवोल्यूशन रिक्वेस्ट रिसीव्ड बाय सीएससी विल बी डिक्लेयर्ड टुगेदर विद इन 3 weeks ऑन द वेबसाइट ऑफ सीआईएससी. रिवोल्यूशन रिजल्ट विल ऑल्सो मेड अवेलेबल ऑन द कैरियर्स पोर्टल ऑफ सीआईएससी. ये तो आपको पता है, दोनों जगह ही इनका आंसर आपको मिलेगा, चाहे आप उनकी cisc.org पे जा रहे हैं या फिर कैरियर्स पोर्टल्स पे आप स्कूल के थ्रू इजिली ले सकते हैं. इसके बाद भी अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हैं तो आप इम्प्रूवमेंट एग्जामिनेशन दे सकते हैं, क्योंकि कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन जैसा कोई वर्ड ही नहीं है. आईसीएसई एंड आईएससी कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन हैव बीन डिसकंटिन्यूड फ्रॉम ईयर 2024 ऑनवर्ड. इसके बाद कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन अब नहीं होगा. इम्प्रूवमेंट वर्ड से ये लिया जाएगा कैंडिडेट्स हु विश टू इम्प्रूव देयर मार्क्स और ग्रेड इन द सेम ईयर ऑफ द एग्जामिनेशन मे टेक द इम्प्रूवमेंट एग्जामिनेशन इन अ मैक्सिमम ऑफ 2 subjects. तो 2 subjects के अंदर आप इम्प्रूवमेंट पेपर फिल कर सकते हैं, मैक्सिमम 2 में ही. आप चाहें तो सिर्फ 1 में, जैसे आपको लगता है कि 1 subject में कम है. मान लीजिए फिजिक्स में ही कम होते हैं ज्यादातर, तो आप फिजिक्स का भरना चाहते हैं तो आप 1 subject का फिल कर रहे हैं. मैक्सिमम आप 2 का फिल कर सकते हैं और उसी साल में आप दोबारा इम्प्रूवमेंट एग्जामिनेशन दे सकते हैं. इम्प्रूवमेंट एग्जामिनेशन विल बी कंडक्टेड इन July 2024 में कंडक्ट किया जाएगा और उसकी डिटेल्स मैं जल्दी ही आपके साथ डिस्कस करूंगी. जितनी भी चीजें मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं, अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो आई हैव शेयर्ड द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑल्सो रिगार्डिंग दिस ऑफिशियल लेटर गिवन बाय सीएससी. यू कैन वेरीफाई फ्रॉम देयर ऑल्सो. थैंक यू फॉर वॉचिंग टिल द एंड. कीप वॉचिंग, शेयरिंग एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. होपफुली आप सेटिस्फाइड हैं रिजल्ट से. इम्प्रूवमेंट एग्जाम के लिए मैं पहले ही आपके साथ एक बात क्लियर करना चाहती हूँ. मैंने लास्ट ईयर भी एक वीडियो बनाई थी, बट मैं इसके लिए सजेस्ट नहीं करूंगी जब तक बहुत जरूरी नहीं है इम्प्रूवमेंट एग्जाम बच्चों के लिए या स्टूडेंट्स के लिए देना. मेयर वेस्टेज ऑफ टाइम हो जाएगा. हाँ, अगर आपको एडमिशन ही नहीं मिल रही है आपकी डिजायर्ड स्ट्रीम में तो वो बात अलग हो जाएगी, बट अगर सब कुछ चल रहा है तो इम्प्रूवमेंट एग्जाम के लिए मैं सजेशन नहीं दूंगी, क्योंकि उसमें आप वो टाइम अपना 11th के लिए जो आपकी इंपॉर्टेंट क्लास है उस पर फोकस कर सकते हैं. बट 12th के लिए ये उनकी पर्सनल थिंकिंग है, उसके लिए हम उनको कुछ नहीं कह सकते हैं. थैंक यू फॉर वॉचिंग टिल द एंड. वी कैन जस्ट शेयर द डिटेल्स विद यू. थैंक यू.